दोस्तों अगर आपकी हीरे की अंगूठी गलती से लावा में चली जाए तो क्या होगा? आप यही सोचेंगे कि पूरी अंगूठी पिघल जाएगी, लेकिन आप एक चीज भूल रहे हैं कि डायमंड तो दुनिया का सबसे हार्डेस्ट मटेरियल होता है। तो क्या इससे लावा पिघला पाएगा? दोस्तों आज हम यही देखेंगे कि क्या होगा अगर 1200 डिग्री से भी ज्यादा गर्म लावा के अंदर डायमंड को डाल दिया जाए। तो इस एक्सपेरिमेंट को किया है द एक्शन लैब और मोल्टन साइंस यूट्यूब चैनल वालों ने। सबसे पहले एक बड़े से हीरे के ऊपर लावा को डाल देते हैं, लेकिन ये क्या लावा डायमंड का ज्यादा कुछ बिगाड़ नहीं पाता। लेकिन फिर जब हीरे को 1200 डिग्री खौलते हुए लावा के अंदर डाल देते हैं तो इसका रिजल्ट देखकर सभी हैरान हो जाते हैं, क्योंकि 1200 डिग्री से भी ज्यादा गर्म लावा के अंदर डायमंड सर्वाइव कर लेता है। सच में दोस्तों डायमंड बहुत ही ज्यादा मजबूत होते हैं।